आज हमारे पास सबसे पहले भैया को सुबह-सुबह कॉल आया, भैया हमारे यहाँ फ्रिज और वॉशिंग मशीन दोनों नहीं चल रहा है, आप आ जाइए हमारे यहाँ। तो हम भैया को बोले भैया लोकेशन भेज दे, मेरे मोबाइल पे व्हाट्सएप पे भैया डाल दिए। तो फिर गाड़ी उठाए और डायरेक्ट दोपहर में भैया के यहाँ घर पहुँच गए। इसके बाद हम वॉशिंग मशीन खोले, इसके बाद देखिए ये साला ये चूहा ने क्या किया, तार ही काट दिया था ब्रेक वाला, स्पिन में जहाँ ब्रेक लगता है उसका तार काट दिया था। फिर मैं वॉशिंग मशीन खोला, ऊपर से खोला, फिर इसके बाद रस्सी से बांधने की कोशिश किया, फिर रस्सी से बांध के फिर किया लेकिन हो नहीं पाया, वो खींच नहीं रहा था, तार भी ख़राब था, इसके कारण चूहा नहीं काटा था, तार तार ही ख़राब था। फिर हम उसको डायरेक्ट ब्रेक को अंदर रस्सी से बांध के फिनिश कर दिया। इसके बाद कस के आ गया वापस घर।